अबे यार तू टेंशन काहे ले रहा है? अबे कलवा का लौंडे का पैसा देना ना, दे देंगे। अबे कौन सा भागे जा रहा है साला? अगर सीधी उंगली से ना निकले तो क्या करनी होती है? कलछुल लगाना ही पड़ता है। चल लगा, मतलब टेढ़ी करनी पड़ती है। सही, चल चल। अरे खबीज की बच्चा, क्या हाल होती है? और दुबई में सब ठीक होती ना? अरे हाँ, हम सब ठीक होती। मैं कल्लू कलौंडा का बाप बोल रहा हूँ। अरे तुम इंडिया कब आती? हम तुम्हारा इंतजार करती। अरे अपना पुराना हिसाब किताब होती ना, उसको हम लोग को देती है, हम तभी तो अपना बिजनेस बढ़ाती। चल ठीक, कब आती? 19 तारीख को। अरे ठीक ठीक। अरे साला ये बुढ़ा सऊदी से फोन घुमाता है, 1 लाख के करोड़ों की बात कर रहा है। ऐसे तो साला को देखने में कंगाल लगता है, लेकिन इतना बड़ा बिजनेसमैन से कॉन्टेक्ट है इसका। चल उससे बताता हूँ ये बात। खबीज की बच्चा, अरे मतलब मोहम्मद शेख, हम तुमको नहीं पहचानती। तुम कब आती इधर? 19 को आती तो हम तुमको कैसे पहचानती? अच्छा, एयरपोर्ट में हम एक आदमी भेज देती। ठीक ठीक। तुम ऐसे पंखा हिलाती, मतलब झंडा हिलाती। ठीक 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 ठीक। अबे साले इत्तिहाद, अबे ये क्या कर रहा तू? दिन भर साला हिलाते रहता। अबे पेशाब कर रहा तो क्या कर रहा समाज में? अबे उसे बात छोड़, मुझे इतना बढ़िया क्या सुना पता तुझे? साला बुढ़ा किसी अरब के प्रिंस से बात कर रहा था पैसों के लिए। क्या बात कर रहा? एक नंबर आइडिया साले वसूली करने का है इस बार। कैसे? देख मेरा प्लान है, इस बार हम लोग जाएंगे शेख बन के, और उसका जितना हिसाब बनता सब ले लेंगे अपना। शेख कौन बनेगा? अबे तू बन जा। मैं तो एक रोल कर रहा हूँ। पहचान तो नहीं लिया? लंड पहचान लिया इसको। फकर भाई, ये आपके दोस्त सऊदी अरब से बिन इश्तियाक मोहम्मद जाकिर हुसैन, अरे जो भी फलाना ठिकाना लंड। माशाल्लाह फकर भाई, नमस्ते। मेरा मतलब अस्सलाम वालेकुम। अबे तुम कहाँ गए? अकेले ही वीडियो संभालना होगा। अरे तू माशाल्लाह, आज भी तुम पहले की तरह ही गांडू गांड लगती। चलो कोई बात नहीं, इतना दिन बाद तुमसे मिले बहुत खुशी हुई। आज थोड़ा गले उले मिल लेती भाड़ू साले। मेरा हिसाब का क्या सोच के रखी थी ना? हिसाब? चलो घर तुम्हारी, मैं लेती ढंग से। बाप बाउली गांडी, तो कैसी होती तुम? मैं बढ़िया होती, अपना बता सुअर। तो हिसाब निकलती वो फटाफट हमको दे देती। हिसाब? हाँ, तुम्हारा हिसाब निकलते। $10 लाख निकल रहा है। अभी के अभी 10 लाख फटाफट मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करती। अबे सुअर, तेरा नहीं निकलती, मेरा निकलती। क्या बात करती तुम? बावली हो गई क्या? बाबूजी, अबे दुबई में रह के तुम्हारे दिमाग में भूसा भर गया साले। 25 लाख रुपए लिया था, उसमें से 10 लाख डिस्काउंट करके -53,000 करके फिर उसके बाद मेरा निकला इसमें 73,000। फिर उसके बाद फिर बस मुझे याद आती। 1 मिनट में अपने सोने के दांत को उठा के आती। अबे कहाँ जा रहा है? पैसे वापिस तो कर। सब तेरा नौटंकी समझ रहा हूँ मैं। अभी तक आया नहीं वो पैसे। क्या हुआ? मिला कि नहीं उसे? क्या हुआ? क्या बोलता क्यों नहीं? 10 लाख निकले। 10 लाख? अरे इसकी बहन की, उस साले कलवा कलौंडे का 1 लाख चुकता करूंगा, फकर का 3 लाख। इसकी बहन की अब मेरे आगे जुबान लड़ेगा, मार मार के लाम कर दूंगा अभी। अबे साले 10 लाख उस शेख के निकले बीबीजी पे। 10 लाख? साला शेख तो बड़ा गरीब निकला। सारा सब गे कराया हुआ पानी फिर गया। ये बीबीजी साला पैसा काहे नहीं देता किसी को? अबे तू टेंशन मत ले, मेरे पास एक प्लान है। क्या प्लान है?
उसके सेक की चूल की धुआं काटू साले। कितना मजा। अरे इसमें हुलाल बीबी क्या करती तुम? इस ऐप में मैं वीडियो बनाती या पोस्ट करती। इससे क्या होती? पैसे कमाती घर बैठे बैठे और फेमस हो जाती। ये कौन सी ऐप होती? ये टिकी ऐप है इंडिया का, अपना खुद का। अरे तो तुम भी इसे डाउनलोड करती? रुको अभी डाउनलोड करती। इसे डाउनलोड करती और 2 वीडियो बनाती और घर बैठे बैठे महीने के 10,000 रुपए कमाती। अरे 10,000? और मेरे पैसे भी चुका देती तुम। साले सुअर। अगर मैं टिल्लू नाम सुना ही होगा। टिल्लू? ये कैसा नाम है? फकर भाई मैंने सुना है आपने किसी शेख को रखा है यहाँ पे छुपा के। फकर भाई आपने छुपाया होगा तो 3 साल की जेल हो सकती है आपको। क्या क्या बोले जा रहा तू? कौन है तू? मैं सुअर। क्या बोला तू? सुअर? अरे तमीज से बात कर ले। अरे मतलब तुम हो कौन? मैं हूँ DGI। डीजे? DGI मतलब अफसर हूँ मैं। डीजे? डीजे तो मेरे मुर्गी फार्म का नाम है। DGI नहीं PIG। PIG। बावला हो गया क्या? पियाजी सुअर? अरे सुअर नहीं मैं अफसर हूँ, उससे बड़ा अफसर। PIG अफसर है। PIG पूरी बात सुन लिया कर, नहीं तो साले लौड़े तेरे गान मार दूंगा। अरे ठीक है, तुम इतने बड़े अफसर हो, पीआईजी डीआईजी, लेकिन तुम्हारे कंधे पे तो एक भी स्टार ना है। हाँ? तारे कब दिखते हैं? रात में। तो अभी तारे दिख जाएंगे, अभी दिन चल रही है। रात में ना पर नीचे से लेके यहाँ तक तारे लपटे रहेंगी। हाँ? ये तो कुछ मैच नहीं हुआ। शेख को पकड़ के सारी मैच कर दूंगा। बड़ी लीचड़ आदमी है शेख साहब, बड़ी लीचड़ है फकर साहब। यह कैसे कपड़े से बिछा के रख के चल गए हैं। अरे भैया इतना जोर से मत। वल हबीबी। आजा बेटा आजा आजा। वल हबीबी, इसने शेख को छुपा के रखा। इसने मेरे 3 साल की सजा, इससे 1 लाख रुपए निकालना, इसको मार दो। हाँ? क्या बोला तूने? फिर से बोल। मेरा मतलब है इसने मुझे 1 लाख रुपए निकालने हैं। चलो। वल हबीबी, वल हबीबी, वल्लाह, वल्लाह, वल्लाह। अरे पीआईजी साहब, अरे सुअर, मतलब पीआईजी साहब, अरे मतलब डीआईजी साहब, मैं बोल रहा था कैसे 1 लाख रुपए? अबे इंस्पेक्टर मैं हूँ तू। अरे मतलब साहब इसका नाम पूछिए, ये मुझे फेक लगता है पूरा ऊपर से नीचे तक। इसका बहुत लंबा, मतलब नाम बहुत लंबा है। ठीक है चल बेटे नाम बता दे अपना। अरे छोड़िए फकर भाई, नाम में क्या रखा है? अरे ऐसे कैसे नाम में नहीं होता है? शेख का नाम बहुत लंबा और मोटा मतलब लंबा होता है, ये नाम सिर्फ शेख ही बता सके। अस्सलाम वालेकुम बिन लादेन बिन जुबैन बिन सलमान बिन राधिका बिन प्रियंका बिन कटरीना बिन जुबैन धूम फोड़ मचाते बिन सनी बिन जूनी बिन रनी आशिकी 2 बिन गोलमाल बिन शेख हबीबी बिन राउंड द हेल बिन आशिक जन्नत बिन रैयान बिन हजमत बिन कहमत बिन कहमत। मुझे शेख बोलती, शेख का नाम नहीं आती। आशिकी 2 धूम फोड़ मचाती मित्र तेरी माँ की। और नाम। अबे तेरे नाम थोड़ी ना है, तो पूरी मूवी की स्क्रिप्ट लिख दी तूने। पर भाई सुन लिया ना आपने, आपको 300 धारा। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, ये नाम थोड़ी होती है तो निकनेम होती। पूरा नाम बता के दिन पार हो जाती और नाम सुनती। फकर भाई आपको भरोसा हो गया असली शेख है? हाँ नाम तो सही है। फकर भाई सुन लिया ना आपने, 378 के तहत आपको 1 लाख देने पड़ेंगे। मुझे दे दो, मैं चल जाऊंगा। फकर भाई इसको 1 लाख रुपए दे दी, मैं आपको सोने के बिस्किट बेचता दुबई से। सोचती क्या 1 लाख रुपए दे दो, मैं इस आपको सोने के बिस्किट बेचती। ले जा सुअर, ले जा, इसमें जितना पैसा है ले जा, हरामखोर। और बिस्किट टाइप के लाके दे दियो। तू ले इंस्पेक्टर, और ले, तेरे को जितने पैसे चाहिए उतने ले। सारे घूसखोर कहीं का। वोल हबीबी, सोने के बिस्किट के बदले 1 लाख का बैग मिल गया। आखिर बीबी ने पैसे ले ही लिया। कैसी लगी मेरी एक्टिंग? देखा कैसे पैसे ऐट लिए इससे मैंने फकर भाई से। अगर मैं ना आता तो बैठ ही नहीं पाता। अरे मैं ऐट लेता चोर कोई की गाड़ी। हेलो गाइस, तो नाइट सूट था थोड़ा सा,
तो हम लोग शूट कर रहे थे, यहाँ देख सकते हैं। तो हमारे वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। साहब को थोड़ा लाइक कीजिएगा, मैंने थोड़ा सा काफी सड़सठ टेक लिए थे एक वीडियो में। हमारे बीबी जी हबीबी बनते हैं फकर भाई, बहुत चर्चित आदमी है। चलिए